बिलासपुर जिले के कोटा ब्लॉक के शिवतराई गांव में गोधन न्याय योजना की हरेली के दिन सफलतम समारोह के जरिए शुरुआत हुई। संसदीय सचिव सुश्री शकुंतला साहू के मुख्य आतिथ्य में हुए इस शुभारंभ समारोह में जिला कलेक्टर डॉक्टर सारांश मित्तर, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष अटल श्रीवास्तव, बिलासपुर के विधायक शैलेश पांडे, जिला पंचायत के अध्यक्ष अरुण सिंह एवं जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विजय केशरवानी समेत अनेक अधिकारी, कांग्रेसी नेता तथा बड़ी संख्या में ग्रामीण उपस्थित रहे। वही कार्यक्रम के बीच समारोह स्थल पर झमाझम बारिश शुरू हो गई। बारिश शुरू होते ही ग्रामीणों ने अपनी अपनी कुर्सियों को उठाकर सर पर रख लिया और बारिश से बचने के लिए कुर्सियों को ही छाता बना लिया। यह अद्भुत नजारा कभी कभी ही देखने को मिलता है। ग्रामीण समारोह स्थल से हटे नहीं और कुर्सियों को छाता बनाकर बारिश से बचते हुए समारोह स्थल पर ही डटे रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत और इसी प्रकार की लेटेस्ट और रोचक खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए हमारे साथ nationupdate.in में। और हाँ, आप खबरों से हर पल अपडेट रहने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं nationupdate.in का ऐप। For more updates, subscribe to our YouTube channel nationupdate.in.